हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिरप क्लेम के बारे में। इसको आप देख सकते हैं। सिरप क्लेम के बारे में कंप्लीट जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे इस वीडियो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य करें, ताकि आपको समय समय पर दवा से संबंधित नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहे। मैं हूं आपका दोस्त फार्मासिस्ट DK गुप्ता। मेरे इस वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है। बात कर लेते हैं सिरप क्लेम के बारे में। सिरप क्लेम एल्केम कंपनी का बना हुआ है। एल्केम हेल्थ साइंस ए डिवीजन ऑफ एल्केम लेबोरेटरी के द्वारा बनाया गया है। इसकी MRP 68 रुपये के लगभग में होती है। इस क्लेम का कंपोजिशन एमॉक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लोरेट ओरल सस्पेंशन होता है। एमॉक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लोरेट ओरल सस्पेंशन यह सिरप पीडियाट्रिक यूज के लिए बनाया गया, अर्थात बच्चों के लिए बनाया गया है। यह एक ड्राई सिरप होता है, अर्थात इसके अंदर पाउडर होता है जो स्टेराइल वाटर से घुलने के बाद बच्चों को पिलाया जाता है। इस सिरप में दो कंपोजिशन अर्थात एमॉक्सिसिलिन पोटेशियम एंड क्लोरिक एसिड दो साल्ट मिल करके इस सिरप को बनाया गया है। यह एक एंटीबायोटिक सिरप है। इसमें एमॉक्सिसिलिन 125 mg, दूसरा पोटेशियम क्लोरेट डाइल्यूटेड टू क्लोरिक एसिड 31.25 mg होता है। यह एक एंटीबायोटिक सिरप है। अब हम बात करेंगे इसके यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन में, फोड़े फुंसी में एवं घाव लगने पर इसका प्रयोग करते हैं। अगर किसी बच्चे को सर्दी जुखाम खांसी बुखार हो गया हो तो इसको एंटीबायोटिक रूप में इसका प्रयोग करते हैं। अब हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। यह सिरप पीडियाट्रिक डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब करने वाली दवा है। इसको 1 से 2 साल के बच्चों को 3 ml BD अर्थात सुबह शाम दे सकते हैं, और 2 साल से 5 साल के बच्चों के लिए 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। यह सिरप का डोज मरीज और वेट एंड एज के अनुसार डॉक्टर इस दवा का डोज निर्धारित करते हैं। अब हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसमें कोई विशेष साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे गए हैं, लेकिन अगर किसी मरीज को सिरप देने से उल्टी होना, दस्त होना, लीवर प्रॉब्लम, शरीर में चकत्ते होना, इस तरह के सिम्टम अगर देखने को मिले तो दवा को तुरंत बंद कर दें और डॉक्टर से संपर्क करके ही दवा का प्रयोग करें। फ्रेंड, यह वीडियो एक जानकारी पर्पज से बनाई जा रही है। कोई भी दवा यूज करने से पहले आप डॉक्टर से सलाह लेकर ही दवा का सेवन करें। फ्रेंड, कोई भी जानकारी इस सिरप के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो चैनल पर कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। आई होप यह वीडियो अगर आप पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर अवश्य करें। मिलते हैं फ्रेंड नए वीडियो में नए मेडिसिन के साथ। थैंक यू दोस्तों।